मॉर्निंग बच्चों। अब आज की हमारी भाषा की गतिविधि है, आज हम पहचानेंगे सा, ता, बा और ला अक्षर को। किसको जानेंगे? सा, ता, बा और ला को। ठीक है, इसके लिए क्या करना है, आपके पास यहाँ पे बोर्ड में कुछ शब्द लिखे गए हैं। इन शब्दों में से आपको सा, ता, बा, ला इनको ढूंढना है और उस पर क्या बनाना है, एक वृत्त बनाना है। ठीक है, तो जो बना लेगा वो समझ जाएंगे कि उसको ये छोटा बड़ा पूरा आ चुका है, और जो नहीं बना पाएगा तो उसको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को और पढ़ना होगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। महेश आ जा बेटा। ओके, चलिए पहला सा, हाँ सा पे बनाइए। ता से तरबूज पे बनाओ। बा से बकरी। ला से लट्टू। ठीक है, क्लैप करिए महेश के लिए। और रेशमा, हाँ लाइन से बेटा। चलिए आप भी ढूंढो, सा से सड़क पे ढूंढो। सा सपेरा, सा सड़क कहाँ है देखिए, बनाइए उस पर व्रत। हाँ बनाओ। ता से तरबूज। ता से तरबूज, वेरी गुड। बा से बकरी। वेरी नाइस। अब बचा है ला से लट्टू। गुड, क्लैप करिए रेशमा के लिए भी। नेक्स्ट अरबिया। चलिए सा से सड़क। सड़क, सा से सपेरा बनाओ, कहाँ है देखो। ता से तरबूज। ला से लट्टू। ला से लट्टू। बा से बकरी। वेरी गुड, क्लैप करिए अरबिया के लिए भी। अब नेक्स्ट शहर बानो, आ जाओ बेटा, जल्दी आओ। कोई बात नहीं, आप भी सीख जाओगे तो आप भी करोगे एक दिन, लेकिन सीखना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। कर लोगी तुम? वेरी गुड, चलो आ जाओ। चलो बनाइए शहर बानो। आप पहले बा ढूंढो। बा से बकरी ढूंढो, कहाँ है। ला से लट्टू। ता से तरबूज। सा से सपेरा। वेरी गुड, क्लैप करिए शहर बानों के लिए भी। अब रोशनी का है टर्न, चलिए करिए। हाँ चलाओ, चल जाएगा, चलाओ। ठीक, सा से हो गया है। अब बा पे बनाओ। बा पे ला से लट्टू, कहाँ है। ला से लट्टू। ला से लट्टू देखो, ला, हाँ ये। ता से तरबूज। वेरी गुड, ठीक है, आ गया तुम्हें, कहीं नहीं आता है। ठीक है, क्लैप करिए रोशनी के लिए भी। अब थोड़ा सा और अच्छे से याद करना, ठीक। खाना बनेगा। अच्छा खाना, चलो ठीक है, ओके, आ गया समझ में। अब ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है।